हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज आप लोगों को बताने वाले हैं साउंड ऑफ हिंदी लेटर्स इन इंग्लिश, यानी कि कौन से अक्षर के लिए कौन सी ध्वनि होनी चाहिए। ठीक है। का के, खा का के एच, गा का जी, घा का जी एच, अंगा का एन जी, चा का सी एच, छा का सी डबल एच, जा का जे, झा का जे एच, इया का वाई एन भी खाली बोल सकते हो। ठीक है। टा का टी, ठा का टी एच, डा का डी, ढा का डी एच, अड़ा खाली का क्या बनता है ए एन, ता का टी, था का टी एच, दा का डी, धा का डी एच, ना का एन, पा का पी, फा का बनता है पी एच या लिख सकते हो एफ, दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हो। ठीक है। बा का बी, भा का बी एच, मा का एम, या का वाई, रा का आर, ला का एल, वा का वी या डब्लू, दोनों में से कोई भी कह सकते हो। सा का एस एच, सा का एस एच, सा का एस या लिख सकते हो एस एच, दोनों तरीके से आप लिख सकते हो। ठीक है। हा का एच, छा का के एस एच। ठीक है। त्रा का टी आर या टी आर ए, दोनों में से कोई भी इंग्लिश यूज कर सकते हो। जी वाई। आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि हर एक वीडियो अपलोड करते हैं नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। थैंक यू।